स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल आरोग्य रस में। क्या आप भी भयंकर खांसी से परेशान है दोस्तों, खांस कर परेशान रहते हैं तो ले आइए पतंजलि की ये 2 टेबलेट, ये स्वसारी गोल्ड, साथ ही ब्रोंकोम टेबलेट। इसे आप खाना खाने के बाद सुबह शाम एक एक टेबलेट ले लो दोस्तों। ये देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से ये मिलेंगी और आधे घंटे बाद इसे मुंह में रखकर चूसते रहे दोस्तों। 2 से 3 बार तो देखेंगे आपको कितनी भी ज़्यादा खांसी से आप परेशान हैं तो इससे आपको ये रिलीफ देंगी। और बात करें इसकी प्राइस की तो ये देख सकते हैं 250 रुपये में ये आपको 60 टेबलेट के पैक में मिल जाएंगे पतंजलि के ब्रोंकोम टेबलेट। साथ ही सारी गोल्ड की प्राइस की बात करें तो ये 400 में मिल जाएंगी दोस्तों, जिसके अंदर 20 कैप्सूल मिलती हैं जो हर प्रकार के खांसी के लिए बहुत ही रामबाण औषधि है दोस्तों। इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं फॉलो अवश्य करें। धन्यवाद।